हेलो हाय नमस्ते आम चैनल प्रदीप्ति फूड रेसिपीज को आपण मानु बहुत बहुत स्वागत। आसन देखिबा आज अहला मुरबा। अहला रे विटामिन सी प्रचुर मात्रा भरपूर हो रही जहा द्वारा आम शरीर पाई आखि पाई केश घन कला हब निहाती आवश्यक। एबे अहला को आमे कौन करबा चारि साइड होल करबा एमती फ्रोक साहाଯ୍य रे अहला को जिंदी चिपुड़िले तार रस टिके बाहर थिबो तार कसला पणटा जीवो। आगे अहला को गोटा लूण रे गड़ौथिले कषा अंश जीवा पाई। एबे आमे पानी रे 24 घंटा बा 48 घंटा भिजै रखिबा जो पर्यंत पानीर कलर चेंज होइनी। मु 2 दिन रखी। एबे देखंतु पानीर कलर चेंज हो जाइछि। पानी रे 5 रु 10 मिनिट सिझेइबा। एबे देखंतु सिझि जाइछि। एथरा हमें यहाँ को छाणी बाहर कर दबा। ए अहला रे लूण कि हलदी पड़िनी केवल पानी रे ही सिझाई। ए पानी की न फोपाड़ी आमे व्यवहार करि परिबा। एबे अहला ठंडा हो जाइछि। जेतिक अहला सेतिक चीनी मु नेइछि। आमे एबे गैस रे कड़ाई बसैबा। कड़ाई रे चीनी को दबा। गोटे कप पानी दबा चीनी को मेल्ट करिया पाई। जे कौन सी खोला जगह रे यहाँ को बनेबे। एबे देखंतु चीनी को घांटीबा। चीनी एबे पूरा मेल्ट हो गलानी। एथिरे दालचीनी खंडटे गुजराती को मु फाळ करी पकाउची। गोलमर्च गुजराती गुंड गोटे चामच दउची एथिरे। एबे ठंडा अहला को एथिरे पकेइबा। गरम अहला पकेइले फाटी जीव सब अहला जाक। आधा चामच लूण मीडियम आंच रे यहाँ आमे सिझेइबा। फाळे लेंबुर रस को मु दउची रहिले जेमिति चीनी सिराटा गोटा बांधिबनी। एबे आमे यहाँ को सिझिबा पाई छाड़ दबा। मझिरे मझिरे गैस र फ्लेम का हाई करथिबा। मीडियम करी यहाँ को आमे लगातार घांटीबा। वीडियोटी भल लगिले लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु चैनल रे नुआ थिले। एही परी अहला आचार बनातु पूरा वर्ष सारा रहिबो। बिना फ्रिज रे रहिबो खराब होबनी। एबे देखंतु चीनी सिरा मोटा हे आसलानी। एही परी हैला परे गैस को बंद कर देबे। एबे हमर अहला रो गुलाब जामुन पूरा रेडी हे जाईची। चीनी सिरा महू परिका हो जाइए। एबे ठंडा हो गलानी। आमे गोटे पात्र को बाहर कर देबा। अहला रे पूरा चीनी सिरा भरी हो रही। पूरा नरम मध्य बनीची।
ପାଟିରେ ପକାଇଲେ ମିଳିଯାଉଛି। ଏହିପରି ଥରେ ବନାନ୍ତୁ। ଭିଡ଼ିଓଟି ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିଥିବାରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ।